तो यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन कर रहे हैं हम इस शीट का आपके स्कूल की, ठीक है। तो फोर्थ क्वेश्चन में क्या कह रहा है, कंपेयरिंग क्वांटिटीज क्लास 8। A shopkeeper purchased an old washing machine for rupees 2500 and spent rupees 500 on its transportation and repairs. He sold the machine at a profit of 25%. Find the selling price of the machine. तो सबसे पहले मुझे निकालना है इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस। इसका फॉर्मूला क्या बताया था, पेमेंट मेड while purchasing goods plus overhead expenses। वेरी गुड। ठीक है, अब पेमेंट कितनी मेड की है बेटा, 2500 while purchasing goods, और ओवरहेड एक्सपेंसेस कितने इस क्वेश्चन में, 500। यस, तो बताइए इफेक्टिव कॉस्ट प्राइस क्या आया, 3000। आ गया 3000। ये आप माइंड में भी कर सकते थे 2500 प्लस 500, लेकिन प्रॉपर कैसे लिख के आना होता है सीबीएसई बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो ये स्टेप्स लिख के आने हैं, डायरेक्ट 3000 मत लिख देना। बोला ये बात समझ आ गई सबको। अब हमारा काम है सेलिंग प्राइस निकालना, ठीक है यहाँ तक। अब देखिए सेलिंग प्राइस का क्या फॉर्मूला बताया मैंने, लिखिए। जो सेलिंग प्राइस होता है ना, वो कॉस्ट प्राइस इंटू 100%, अगर प्रॉफिट प्लस प्रॉफिट परसेंट, और अगर लॉस हुआ तो माइनस लॉस परसेंट, तो 100% प्रॉफिट परसेंट। जल्दी से देखिए सीपी हम कितना निकाल चुके हैं, 3000 इंटू 100% प्लस प्रॉफिट कितना हुआ, सभी बच्चे देखिए 25%। यस, तो 3000 इंटू 125%, जब मैं इसको सॉल्व करूंगा तो 125 इंटू 3 करेंगे तो 3750। ये एसपी आ गया। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ₹3750। यहां तक आ गया समझ सबको। अब इसका सेकंड मेथड क्या, सीपी का आपने प्रॉपर वैसे लिख के आना है कि 3000 हो जाएगा। फिर आपने बच्चे कहेंगे सर प्रॉफिट वैल्यू निकाल लो। प्रॉफिट वैल्यू क्या होता है, सीपी इंटू प्रॉफिट परसेंट। सीपी कितना है बोलो, 3000 इंटू प्रॉफिट परसेंट कितना है, 25%, 25/100, 750 प्रॉफिट वैल्यू। अब एसपी क्या होता है, अगर प्रॉफिट हो रहा है तो सीपी प्लस प्रॉफिट वैल्यू, पी जो मैं जिसको कह रहा हूँ। सीपी कितना आया था, 3000 प्लस ₹750 प्रॉफिट वैल्यू, तो भी आंसर क्या आया बेटा, 3750। एक बार आपने समझ में शुरू हो गया, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल आसानी से समझ आएगा सब कुछ। ठीक है जी।